एक दिन की बात है, एक ऋषि मुनि जंगल में चलते चलते अपना रास्ता भटक गए थे और उन्हें बहुत जोर से प्यास लग चुकी थी। वो पानी ढूंढने के लिए यहाँ वहाँ भटकने लगे। तभी उन्हें कुछ दूरी पर एक छोटा सा पक्षी का घर दिखाई देता है और ऋषि मुनि उस घर की ओर चल देते हैं और वहाँ घर में बैठी रानो चिड़िया से कहते हैं, बेटी, क्या तुम मुझे पानी पिला सकती हो? मुझे बहुत जोर से प्यास लगी है। दरअसल मैं अपना रास्ता भटक गया हूँ। ठीक है बाबा जी, रुकिए, मैं अभी आपके लिए पानी लेकर आती हूँ। ऐसा कहकर रानो चिड़िया तुरंत घर में जाती है और बाबा जी के लिए पानी लेकर आती है। पानी पीने के बाद ऋषि मुनि जी कहते हैं, बेटी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने मुझ प्यासे की प्यास बुझाई। मुझे बहुत तेज प्यास लगी थी। बोलो बेटा, बोलो, तुम्हारी एक इच्छा क्या है? मैं तुम्हारी एक इच्छा पूरी कर दूंगा। ये सुनकर रानो चिड़िया उस ऋषि मुनि से कहती है, वो बाबा जी, मेरा घर इस घने जंगलों के बीच में है। यहाँ पर मैं कोई भी काम नहीं कर पाती हूँ, जिसके कारण मुझे भूखा ही रहना पड़ता है। मेरे पिताजी के बनाए इस घर से मुझे निकलने का मन ही नहीं करता है। तो बाबा जी, इसका ऐसा उपाय बताओ जिससे मैं अपने इस घर में रह सकूं और अपनी रोजी रोटी के लिए पैसे भी कमा सकूं। ठीक है बेटी, जैसी तुम्हारी मर्जी। मैं तुम्हारे घर को पंख लगा देता हूँ। अब तुम जब इस